तो आज जानते हैं डाबर का हनी टच सिरप। इसकी एमआरपी 125 रुपया है। 100 ml में आती है। और इसका यूज जानते हैं। इसका यूज ज्यादा सूखा खांसी है या बलगम खांसी है या कफ भी ज्यादा है और सर्दी जुकाम भी हो इसमें यूज होता है। तो इसका कुछ डोज जानते हैं। इसका डोज 10 ml सुबह दोपहर शाम हो सकती है एज के हिसाब से, और बच्चों के लिए सुबह दोपहर शाम 5 ml हो सकती है। इसको देने का तरीका बहुत अच्छा है और ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट जानते हैं। इसके साइड इफेक्ट ज़्यादा डोज देने की वजह से चक्कर आया, वोमिटिंग आए या लूज मोशन आए या ज़्यादा नींद आए या घबराहट है, ये इसका साइड इफेक्ट है। और किसी भी मेडिसिन की दुकान पे प्रोवाइड हो सकती है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू।